हेलो गाइस, मैं प्रतीक। गाइस, हम सब आ गए अपने न्यू ब्लॉग में। तो हम सब कहीं जाने वाले हैं, लेकिन मैं तो नहीं गया। मेरे चाचा गए थे काकोलत में, वहाँ झरने के पास। वो जैसा फील किए हैं वैसा आप सबको भी मैं दिखाना चाहता ही हूँ। चलो दोस्तों, हम सब ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं।
है।